मैंने बस यूं ही एक इलेक्ट्रिक ग्राइंडर खरीदा था, पर जैसे ही इस्तेमाल किया सच में दिल खुश हो गया। ना कोई झंझट, ना हाथ से घुमाने की मेहनत, बस एक बटन दबाओ और मसाला खुद ब खुद पीस कर बाहर आ जाए। इतना स्टाइलिश है कि किचन में रखते ही लोगों की नजर वहीं टिक जाती है। काली मिर्च हो, सेंधा नमक हो या तीखी सिचुआन मिर्च, सब कुछ इतने बराबर और बारीक पीसता है कि स्वाद दोगुना हो जाता है। खुशबू भी ताजा और खाने में एक अलग ही फ्लेवर आता है। और सबसे जबरदस्त बात, अब तक एक बार भी चार्ज नहीं किया।